अरे भाइयों यारो दोस्तों, भाई जी शिमला क्रॉस करके आ लिए है। शिमला से करीब करीब 30-40 किलोमीटर दूर आगे और नारकंडा की तरफ कूच कर रखा है। टाइम हो गया है, कितना टाइम हो गया? ये प्रवीण के होंगे। टाइम 7:20 हो गया भाई, और सूरज इतना तेज निकल रहा है, बहुत जबरदस्त। और भाई ठंड भी हो रही है इतनी जबरदस्त कि आप बाजू में काम नहीं चल रहा। ये पीछे देखो नजारे, पहाड़ों के नजारे, सेब के बाग, बहुत बढ़िया।